अगर आपकी वॉशिंग मशीन में से आवाज़ आती है और वॉशिंग मशीन की स्पीड भी कम है या फिर कपड़े भी धुलाई सही नहीं करती, तो आप अपनी वॉशिंग मशीन को सिर्फ 80 रुपये में ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आप अपनी वॉशिंग मशीन को उल्टा करें और वॉशिंग मशीन के बेल्ट को चेक करें। अगर वॉशिंग मशीन का बेल्ट लूज या ख़राब है तो इसको सिर्फ आप 80 रुपये में चेंज करके अपनी वॉशिंग मशीन को फिर से ठीक कर सकते हैं। अगर आपको इस तरह की और भी वीडियो देखनी है तो इस वीडियो को लाइक करके इमरान इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।